सो हेलो सेजिटेरियल कैसे हो आप सब लोग हर हर महादेव राधे राधे गाइस कैसे सो so, गाइस आज मैं आपके लिए रीडिंग लेकर आ गई हूँ सेजिटेरियल साइन वालों के लिए मतलब धनु राशि वालों के लिए ये अक्टूबर का महीना कैसा रहने वाला है ओके okay? ये अक्टूबर कैसा रहेगा आपके लिए सो so, स्टार्ट कर लेते हैं गाइस ठीक है स्टार्टिंग हो चुकी है अक्टूबर मंथ की सो so, यहाँ से आपके लिए गाइडेंस क्या है अक्टूबर मंथ के लिए सजिटेरियल ओके okay. सो so गाइज़ अगर आप न्यू हो चैनल पे सब्सक्राइब टू माई चैनल बेलाइकन को दबा देना ऑल पे सेट कर देना ऑल्सो अगर आप लोग पर्सनल रीडिंग लेना चाहते हो आप मुझे डीएम कर सकते हो इंस्टाग्राम पे ओके लिंक डिस्क्रिप्शन में है इंस्टाग्राम का या फिर अबाउट सेक्शन से भी आप देख सकते हो okay? कि सबसे पहले गाइस आपके लिए है ब्रिंग लव इन टूअर सिचुएशन सो सबसे पहला मैसेज आपके लिए ये है कि आप प्यार लाइए सिचुएशन में ओके okay? जो भी आप कर रहे हो लाइफ में उसमें प्यार लाने की कोशिश करिए सो इस मंथ में लव ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता हुआ दिख रहा है आपकी लाइफ में ओके सो लव के ऊपर ज़्यादा कंसंट्रेट करिएगा एक्वेरियस गाइस आपके लिए इंपॉर्टेंट साइन हो सकता है इस मंथ में या फिर एक्वेरियस uh, आपके सन मून राइजिंग एंड नॉर्थ नोड में हो सकता है सो so, आप उसकी भी रीडिंग देखना सो so, उसके लिए सब्सक्राइब कर लीजिए ओके okay? सभी uh, मैंने वैसे सेवन साइंस एथ साइंस तो मैं डाल ही चुकी हूँ uh, ये नाइन्थ साइन है हमारा सेजिटेरियस धनुराशि ओके सो so, अगर आपने वो नहीं देखे आप अपने सन मून राइजिंग एंड नॉर्थ नॉर्थ चारों के चारों साइंस देख सकते हो कि चेकआउट कर सकते हो सो यहाँ पे गई आपके लिए लव ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा लव के ऊपर कंसंट्रेट करिएगा इस मंथ में अक्टूबर महीना ही आपके लिए यहाँ पे लोगों के साथ इंट्रैक्ट करना ये भी यहाँ पे एनर्जीज दिख है। रहे हैं क्योंकि साइन लोगों के साथ इंट्रैक्ट करना आप फेमस हो सकते हो ठीक है इस मंथ में या फिर आपकी फ़ैन फॉलोइंग्स बढ़ सकती है ये भी एनर्जीज हैं ओके okay? यहाँ पे क्योंकि एक्वेरियस फैन फॉलोइंग्स को ही शो करता है ज़्यादा भीड़ को शो करता है ठीक है आपकी लाइफ में एक्सपेक्ट पावरफुल चेंज सो so, इस मंथ में आपके लिए एक और गाइडेंस है कि एक्सपेक्ट करिए पावरफुल चेंज ओके कि क्या आप तो आपकी लव लाइफ में बहुत बड़ा चेंज आ जाए पावरफुल चेंज आ जाए ठीक है सजिटेरियस धनु राशि सो so, आपके लिए न्यू मून एक्लिप्स भी इंपॉर्टेंट हो सकता है आपके लिए एक्सपेक्ट करने की ज़रूरत है आपको पावरफुल चेंज ओके आपकी लाइफ में आता हुआ दिख रहा है सो so, यहाँ पर एक और मैसेज है आपके लिए बैलेंस स्परिचुअलिटी एंड प्रैक्टिकलिटी ओके फुल मून इन पाइसिस आपके लिए इम्पोर्टेंट होता है पाइसिस भी आपके लिए इम्पॉर्टेंट हो सकता है साइन मीन राशि सो आपको कहा जा रहा है बैलेंस करिए अपने स्पिरिचुअल लाइफ में एंड प्रैक्टिकल लाइफ में ओके okay? बैलेंस करने की ज़रूरत है आपको इन दोनों ही चीज़ों में क्योंकि यहाँ पे आपको पावरफुल चेंज मिलेगा तो ऑफकोर्स या फिर इस मंथ में आप बैलेंस कर पाओगे आप बहुत धार्मिक होते हुए हुए दिख रहे हो और ऑल्सो साथ ही साथ आप अपने प्रैक्टिकल लाइफ पर भी फोकस करते हुए दिख रहे हो होके सो so, इक्वालिटी आपको शो करनी पड़ेगी बैलेंस बनाने की जरूरत है सो आ रोमांटिक साइकिल बिगेन सो आपकी लाइफ में रोमांस आता हुआ दिख रहा है गाइस सो so बी okay? so, रेडी ओके सो रोमांटिक लाइफ आपकी स्टार्ट होते हुए भी दिख रही है सो so, कोर्स वही चीज़ मैंने बताई आपको पावरफुल चेंज आ रहा है आपकी लव लाइफ में ही हो सकता है बाकी आपको हर एक सिचुएशन में लव बनाने की जरूरत है मतलब लव को लाने की जरूरत है ओके okay? आपको कहा जा रहा है आप प्यार से हर किसी से बात करिए प्यार से आ, हर किसी से मतलब जैसे होता है ना कि प्यार के ताल्लुक यहाँ पे बढ़ते हुए दिख रहे हैं लोगों के साथ आपके सो so, लिबरल राशि आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकती है ठीक है अगर कोई लड़ाई झगड़े वाली सिचुएशन भी आती है वहाँ पे भी आपको कहा जा रहा है कि लव को लेकर आओ लव के ऊपर कंसनट्रेट करो कि सो यहाँ से देख लेते हैं क्या एनर्जीज़ आपके लिए टैरों के थ्रू आ रही हैं क्या बताना चाहते हैं डिवाइन आपको इस अक्टूबर मंथ के लिए सजिटेरियस टेन ऑफ कप्स नाइस ओके टेन ऑफ कप्स की के सेंसिस पाइस साइन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है ओके फादर ऑफ वर्नस मीन्स किंग ऑफ वर्नस फोर ऑफ पेंटिकल्स Ace of Pentacles, nice. High priestess, great, great guys, great. Means bohaty combination are happy. Six of Wands, okay. वर्ड कार्ड है यहाँ पे आपके लिए वर्ड ओके ग्रेट ओके सो गाइस आपके लिए कैंसर पे पाइसिस साइन वर्ड कार्ड है यहाँ पे तो सभी के सभी प्लैनेट्स ही आ जाते हैं वर्ड में तो ऑफ कोर्स यहाँ पे डॉटर ऑफ स्वर्ड्स है बट यहाँ पे मेजर कानास जैसे होते हैं कि स्लियो टॉरस एक्वेरियस कैप्रिकॉर्न सर्जिटेरियस भी आप सोच सकते हो कैंसर ओके ऑल्सो स्कॉर्पियो ये साइंस आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं सन मून राइजिंग एंड नॉर्थ नोर में बाकी यहाँ पे आपके लिए एक अनर्जीज है कि आपकी फैमिली लाइफ में हैप्पीनेस आते हुए दिख रही है ठीक है फैमिली में खुशियाँ आते हुए दिख रही है कोई भी सिचुएशन हो सकती है आपकी मैरिज के भी चांसेस है धनु राशि जिनकी भी है आपके सन मून राइजिंग एंड नॉर्थ नोर में सो so, आपके सभी के सभी साइंस जो भी आपके हैं उसमें देखना आपके मैरिज का मैसेज आया है या नहीं बट यहाँ पे बहुत स्ट्रांगली मैसेज मुझे मिल रहा है कोई सेजिटेरियस साइन के पर्सन है जिनके साथ आपकी शादी की बातचीत हो सकती है चाहे बातचीत हो या मैरिज ही हो सकती है या गाइस आप का रिश्ता पक्का हो सकता है इस अक्टूबर मंथ में ओके सो यहाँ पे है फ़ोर ऑफ पेंटिकल्स आप बहुत कंफर्ट जोन में बैठे हुए थे इस मंथ में थोड़ा सा आपको कहा जाए एक्सप्लोर करिए न्यू चीज़ों को एक्सप्लोर करने करते हुए भी मुझे आप दिख रहे हो सो यहाँ पे फोर ऑफ़ पेंटिकल्स है यहाँ पे फोर नंबर इंपॉर्टेंट हो सकता है आपके लिए सिक्स नंबर इंपॉर्टेंट हो सकता है टेन नंबर इंपॉर्टेंट हो सकता है यहाँ पर डॉटर ऑफ स्वॉर्ड्स भी है सो पेज ऑफ स्वॉर्ड्स की एनर्जीज हैं इस मंथ में आप बहुत कुछ रिसर्च करने वाले हो, नई नई चीज़ों के ऊपर काम करने वाले हो, कुछ क्रिएटिविटी के ऊपर भी वर्क करते हुए दिख रहे हो ऑल्सो यहाँ पे एज ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जीज हैं तो जिसका मीनिंग यही है कि आपकी लाइफ में आ रही हैं, कुछ मनी एक्स्ट्रा मनी आपकी तरफ आते हुए दिख रही है ओके न्यू क्लाइंट्स आपके साथ जुड़ते हुए दिख रहे हो अगर आप आ, कोई ऐसा वर्क है आपका जैसे हीलर आप हो आप इंट्यूटिव हो ठीक है बहुत ज़्यादा लाइक तो आपका वर्क इंक्रीज होता हुआ दिख रहा है आपके ऊपर बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी भरते हुए दिख रही हैं धनुराशि सो बी रेडी ठीक है so ready, इस अक्टूबर का महीना ये है जो आपके लिए बहुत अच्छी एनर्जी लेकर आता हुआ दिख रहा है आप वर्ड की एनर्जीज देख सकते हो यहाँ पे सो ऑफ ऑफकोर्स आप अगर फॉरेन के लिए ट्राई करो तो वीज़ा अप्रूवल यहाँ पे दिख रहा है कि यस yes, आपका हो सकता है क्योंकि एस ऑफ पेंटिकल्स एंड वर्ड कार्ड है सो आपको यूनिवर्स की तरफ से गिफ्ट दिया जाएगा कि यस ये लो अब आपका टाइम आ चुका है आपका मन था फ़ौरन जाने का आप जाना भी चाह रहे थे बहुत टाइम से आप इसके ऊपर काम कर रहे थे तो आपका वो काम होता हुआ दिख रहा है ओके okay? सो so, यहाँ पे नाइन ऑफ स्वॉर्ड्स की एनर्जीज थी बॉटम ऑफ द डेक सो गाइज ये इनर्जीज मुझे यही शो कर रही है एंड मिडिल एनर्जिज़ भी देख लेते हैं ओके फाइव ऑफ स्वॉर्ड्स सो गाइज कोई कॉम्पिटिटिव नेचर यहाँ पे कोई पर्सन हो सकता है जो आपसे फाइटिंग स्पिरट्स फाइट करता है लड़ाई झगड़ा करता है उस वजह से आप स्ट्रेस में थे ठीक है बहुत टाइम से लड़ाई झगड़े से स्ट्रेस में थे कोई पर्सन हो सकते हैं या कोई लेडी हो सकती है कोई भी आपको तंग कर रहे थे तो गाइज उसमें आपको कहा जा रहा है कि आपकी लाइफ में आ, वो पर्सन अब आपकी लाइफ से जाने वाला है या फिर आपकी लाइफ से वो अब आपको तंग करना बंद कर देगा ठीक है क्योंकि उसका कर्मा उसको अब मिलेगा ठीक है क्योंकि कार्मिक गाइज वो आपके लिए कार्मिक पर्सन थे ठीक है आपकी लाइफ में उसने ये कर्म करने ही थे सो डोंट वरी वो उसका काम था उसने किया ओके okay?

ऑन मैसेजेस मुझे यहाँ पे नहीं आ रहे हैं आपके लिए मैरिज का मैंने बताया करियर काइज़ आपका बहुत अच्छा जाता हुआ दिख रहा है आप अपने कंफर्ट जोन में हो सेव करते हुए दिख रहे हो बहुत कुछ ठीक है आप सेविंग्स भी कर रहे हो इस मंथ में आपको कहा जा अगर आप खर्चे नहीं करना चाहते ज़्यादा तो फेस्टिव सीजन है थोड़ा बचकर रहिएगा बाकी आप सेव करते हुए दिख रहे हो सेविंग्स आपकी अच्छी दिख रही हैं अच्छी खासी सेविंग्स भी दिख रही हैं सो so, यहाँ से देख लेते हैं आपको लॉर्ड कृष्णा क्या बताना चाहते हैं चैरिटी ओ वाओ सो गाइस चैरिटी करिए अगर आपको लगता है कि आपको चैरिटी करने की ज़रूरत है सो so, ऑफकोर्स आपको कहा जा रहा है कि इस मंथ में आप जितना ज़रा हो सके चैरिटी करिएगा डोनेट करिएगा ओके okay? लाइक आपके पास कोई मांगने हैं आप उसको पाँच रुपये ही दे दो वो भी एक तरह से चैरिटी के रूप में आ जाता है ठीक है चाहे दस रुपये हैं पाँच रुपये हैं बीस रुपये हैं आपकी जो इच्छा है उसके मुताबिक आप उसको दो ऑफ कोर्स यहाँ पे अभी पितृ दो पि, पितरों का भी दिन चल रहे हैं ठीक है श्राद्ध चल रहे हैं सो ऑफ कोर्स आपको कहा है गिव व्हाट हैज़ बीन आस्क्ड ऑफ यू सो गाइस वो दीजिए जो आपसे मांगा जा रहा है अगर कोई आपसे आटा मांग रहा है उसको आटा दो अगर किसी को चीनी की जरूरत है वो दो ओके okay? क्योंकि वो भी आपकी एक तरह से चैरिटी के रूप में ही गिना जाता है श्रद्धा के साथ देना है उसके बारे में सोचना नहीं है ज़्यादा ओके okay? डोनेट करो जितना लगता है आपको कि आप देख सकते हो टाइम टू मूव ऑन सो आपके लिए टाइम है मूव ऑन करने का आगे बढ़ने का फॉलो द पार डेस्टिन फॉर यू मूव ऑन डू नॉट स्टॉप और लुक बैक द डिज़ायर चेंज विल कम सो आपकी इच्छाओं के मुताबिक डिज़ायर चेंज आते हुए दिख रहे हैं आपकी लाइफ में फॉलो करिए पाथ जो आपके लिए डेस्टेंट है ओके मूव ऑन मूव ऑन करने की कोशिश करो अगर आपको जरूरत है किसी सिचुएशन में आप हो फंसे हुए उससे मूव ऑन करने की ज़रूरत है सो उससे मूव ऑन करिए एंड गाइज आपको कहा जा रहा रुकी है रुकीयेगा मत एंड पीछे मुड़कर नहीं देखना है ओके okay? आप सोचो कि यस पास्ट में मेरे ये हुआ ये हुआ पास्ट को मत देखिए ओके okay? अपने फ्यूचर के बारे में सोचिए या अभी जो प्रेजेंट लाइफ में आप जी रहे हो ना बहुत अच्छा होगा आप उसके बारे में ही सोचिए ओके सो गाइस सेजिटेरियस धनु राशि अगर आपको रीडिंग पसंद आई हो लाइक दिस रीडिंग सब्सक्राइब टू माय चैनल बेल आइकन को दबा देना ओके okay? ऑल पे सेट कर देना सो देट आने वाले सभी नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें अभी के लिए इतना ही हर हर्षरण महादेव राधे राधे गॉड ब्लेस यू एवरी बाय